सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं फिर से आ चुका हूँ आप लोगों के साथ एक न्यू वीडियो लेकर। तो चलिए दिखाएंगे आज हमने क्या प्रोडक्ट का ऑर्डर किया है। तो थंबनेल में तो आप लोगों को दिखाई मिल ही गया होगा क्या चीज़ है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिए। लाइक का बटन पूरा जोर से दबा दीजिए, अपना स्क्रीन का बटन तोड़ दीजिए, फोड़ दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या चीज़ है आज हम लोग के पास। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो पहले इसको सीजर से कट लेते। गिली गिली छू। ओके स्पीकर दिखाई मिल रहा होगा आप लोगों को। तो इसको खोल के दिखा देते हैं। खोलने का समय आ चुका है। सो हियर इज़ द प्रोडक्ट, देख सकते हैं क्या क्या मिला है इसमें। क्या चीज़ है भाई, स्पीकर है शायद। हाँ जी, हाँ जी, ये वाला हम लोग का स्पीकर काफ़ी छोटा स्पीकर है। देख सकते हैं इसको इधर से शायद कनेक्ट करना होता है फ़ोन के साथ, और ये वाला चार्जिंग के लिए USB। तो इसको भी रख देते हैं साइड में। और हम लोग का ये रहा मेन सामान, और इसको फेंक देते हैं साइड में। और आते हैं मेन चीज़ के तरफ। ये रहा मेन सामान, तो देख लीजिए काफ़ी अच्छा लुक है इसका। ऊपर का कवर जो है बहुत अच्छा है, और अंदर में आप लोगों को मिल जाएगा कीबोर्ड। ओ भाई कतई जहर। ये इसका सेफ्टी के लिए एक थर्मोकोल लगा हुआ था, इधर में देख सकते हैं आप लोग। और इधर में मिल जाएगा आप लोगों को क्या क्या चीज़। एक नॉर्मल लैपटॉप में जो जो चीज़ होता है कीबोर्ड में, वो सब आप लोगों को मिल जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। और इसको आप लोग ऐसे कनेक्ट कर तो नहीं सकेंगे। चलिए फ़ोन में OTG लगाना पड़ेगा। ये मेरा रहा OTG। इसको इसका साथ में नहीं मिलेगा, आप लोगों को एक्स्ट्रा परचेस करना पड़ेगा। शॉप में जाने के बाद OTG देने के लिए बोलना पड़ेगा। तो ये वाला OTG आप लोगों को दे देंगे। तो दूसरा फ़ोन लाते हैं और चलिए कनेक्ट करके आप लोगों को ऑपरेट करके दिखा देते हैं। सो ये हम लोग का फ़ोन का साथ OTG का साथ कनेक्ट हो गया है। शायद इधर में ये देख सकते हैं आप लोग, लिख के आ गया है कि ये कनेक्टेड हो चुका है। और इधर में लाइट से भी ब्लिंक्स हो जाता है कनेक्टेड होने के बाद। तो अभी चलिए इसको ऑपरेट करके देखते हैं। हालांकि टैबलेट होने से ज़्यादा अच्छा होगा, बड़ा स्क्रीन में दिखाई मिलेगा आप लोग। मेरा पास है टैबलेट, बट इसका जो मतलब स्विच है वो ख़राब हो चुका है। और ऑन का पावर बटन का स्विच देख सकते हैं आप लोग निकल गया है। इसको फिक्स करना पड़ेगा। इसका फिक्सिंग का एक वीडियो भी बना दूंगा आप लोगों के लिए। तो फ़िलहाल इससे ही काम चलाते हैं, इसको रखते हैं साइड में। जो जैसे मैंने YouTube ऑन किया और अपना चैनल का कोई वीडियो ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैंने मेरे चैनल से वीडियो सब ओपन कर लिया है, तो सिंपली इधर में मेरे को क्या करना होगा, ये वाला बटन स्क्रॉल डाउन में क्लिक करना होगा। तो ये आप लोगों को दिखाई मिल रहा होगा, इधर में स्क्रॉल डाउन होगा और सिंपली इधर में एंटर बटन में क्लिक करने से वीडियो ऑन हो जाएगा। तो ये वीडियो ऑन हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को जैसे ये वीडियो ऑन हो गया है, तो इधर ये सी में क्लिक करने से फिर से ये बैक हो जाएगा। सिंपली दिखा देता हूँ आप लोग का किंग एंड ब्रो और फौजी भाई। तो बैक कर लेने के बाद आप लोगों को जैसे कुछ टाइपिंग करने का है, सिंपली इधर से आप लोग क्या कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं टाइप करके दिखा देता हूँ। ये मैसेंजर मैंने ओपन कर लिया, इधर से एंटर ऑप्शन में क्लिक करने के बाद। तो ये मेरा दोस्त एक है, तो इससे टाइपिंग करके कुछ बात पूछते हैं। तो इंटर में क्लिक करके इसके अंदर ओपन हो जाते हैं। ओपन हो जाने के बाद जैसे मैंने इधर में टाइपिंग कर लिया सोल्फान बोल के। तो इधर में आप लोग देख सकते हैं सोल्फान बोल के टाइप हो चुका है। और इधर में ये बैक स्पेस में क्लिक करने से इधर में जितना भी कैरेक्टर है सब डिलीट होते जाएगा, ऑटोमेटिकली दिखाई मिल गया। तो आप लोग
टाइपिंग में टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो इसको परचेस कर सकते हैं, आप लोगों का टाइम बच जाएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिए दोस्तों, आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूँ। और एक बात बता देता हूँ, जिन लोग पढ़ाई में इंटरेस्ट है, ऐसे ही कॉपी वेस्ट करने का नहीं है, तो इधर से आप लोग अपना बाय हार्ट जो है उधर उसको लिख के भी इधर से टाइपिंग करके भी नोट्स बना के रख सकते हैं और रिवीजन कर सकते हैं लिख के। तो चलिए चलते हैं, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।